ताजा घडामोडींसाठी न्यूज न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. व्यासकूर महिला आणि तिच्या मुलाने एका तरुणाला बेदम मारहाण केल्याची घटना समोर आली आहे. जय सचदेव हे झुलेलाल मंदिर जवल बॅरे क्रमांक 306 मध्ये राहतात हे प्रॉपर्टीची दलाली मिळवून प्रपंच चालवतात. सव्वा वर्षापूर्वी रजनी रामसिंघानी हेमा हिंगोराणी आणि विजय रामसिंघानी यांच्याकडून सहा टक्के व्याजाने साडेसात लाख रुपये घेतले होते त्यानंतर काळात व्याज वाढवत पंधरा टक्क्यांपेक्षा जास्त वाढवले दरम्यानच्या काळात व्याजासह पंधरा लाख रुपयांपेक्षा अधिकची रक्कम जय यांनी परत केल्यावर त्यांना रजनी हिने घरात घुसून अपहरण करून मारहाण करत रस्त्यावर सोडून दिलं या प्रकरणी पोलीस ठाण्यात अदाखल पत्र गुन्हा दाखल केला होता याचा राग आल्याने रजनी यांचा मुलगा याने पुन्हा रस्त्यात अडवून मारहाण केल्याची घटना घडली आहे मेरा नाम जयकुमार हिरानंद सदेवानी आहे मे मेने आजसे सवा साल पहिले हेमा हिंगोरानी और रजनी अर्जनदास रामचंदानी चे पैसे व्याज पे थे तो उस टाइम पे उसने पैसे मेरे को छः टके से दिए थे मैंने साढ़े सात लाख रुपया लिया था उससे तो मैं व्याज भी टाइम पे दे रहा था कुछ महीने मैं उसको ब्याज पे टाइम पे नहीं दे पाया तो बड़ा अमाउंट था तो अभी उसने मेरे से दस टका मांग दिया भाई दस टका अभी मैं लूँगी ऐसे ब्याज फिर धीरे धीरे पंद्रह टका किया उसने मैंने बोला मैं नहीं दे पाऊँगा इतना ब्याज मेरे पास कमाई नहीं है मैं टोटली तुम्हारे को साढ़े सात लाख के जगह पे पंद्रह लाख रुपया दे चुका हूँ मेरे पास और पैसा नहीं है एक रुपया देने के लिए तेरे तो उसकी माँ बोल रही थी मैं जगह खाली कराऊँगी तेरा सामान बाहर फेंकूँगी और तेरे को उल्टे सीधे केस लगा के मैं तुम्हारे को अंदर करवाऊँगी और उसकी बहन इसकी बेटी बोल रही थी हेमा गोरानी बोल रही थी कि भाई पैसे से हम लोग सब कुछ खरीदेंगे जहाँ पे पुलिस भी खरीद जाएगी और पत्रकार भी खरीद जाएंगे तो उसके वजह से साढ़े दस बजे मेरे को घर पे पहले हमला किया उसके बाद साढ़े आठ बजे विजू ने विजय ने कामगार हॉस्पिटल के इधर मेरे को पीटा और उसके बाद वहाँ से थोड़ा आगे थो, आगे लेके तो आगे तक छोड़ दिया तो उसके बाद मैं इधर किटीगेट हॉस्पिटल में, में साढ़े दस बजे मैंने मेरे को बहुत लगा था दिमाग की स्थिति बरोबर नहीं थी मेरी मैं इधर आके एडमिट हो गया उसके बाद मैंने घर वालों को इन्फॉर्म किया भाई मेरे को मैं इधर हूँ मेरी हालत थोड़ी गंभीर है और मेरे को इधर आ जाओ तुम लोग और विजय ने धमकी दिया है कि भाई अगर तूने पुलिस की मैं कुछ बोला है मेरे लिए उल्टा सीधा तो मैं तेरे को जान से मार दूँगा चौंकी में भी मैंने कल एफ दर्ज कराई है उसमें भी मैंने बोला है ये बाहर हमारे को ऐसा दम दे के गया है भाई के भाई जान जान से मारने की मेरे ऊपर है और मेहरबानी करके पुलिस शासन को भी मेरे से अगर स्टेटमेंट लेनी हो तो कृपा करके इधर किटी केयर हॉस्पिटल में आ जाइए मेरे मेरे को जान का खतरा है इनसे और मेरे पूरे परिवार को जान का ख़तरा है इनसे लेकिन वो अब और कितने पैसे मांग रहे हैं आपसे अभी बोलता है मेरा पंद्रह लाख रुपया निकलेगा मेरे साढ़े सात का पंद्रह लाख उल्टा दे चुका हूँ मैं उनको जय यांना मुक्का मार लागल्याने क्रिटी केअर रुग्णालयात उपचार सुरू आहेत माझ्या मुलाला उल्हासनगर पोलिसांनी न्याय मिळवून द्यावा अशी मागणी जय यांच्या आई नंदा सचदेव यांनी केली आहे मेरे बेटे के साथ उसका कुछ पैसे का मेटर है फिर शुक्रवार तो को साढ़े ग्यारह बजे विज्जू को लेके आई माई बेट, और, नाम उसका रजनी और उसके बेटे का विज्जू फिर धमकी देते गई दो बजे में गुंडे लोग भेजेगी इसको उठा के लेके जाएंगे मैं नहीं तो उसको बोलना मेरे साथ आके मिले मैं बोला आया नहीं है मैं संदेशा देती है फिर मैं इसको संदेशा दिया, दिया तो उसने सबे नहीं सोया ही था नींद में से ऑटो में एक माई को लेके आई बहुत पिटाई किया ये नींद में से उठा ही नहीं रहा बहुत मारा बहुत मारा इधर से खून बूंद भी निकला था इसका बेटा बहुत रो रहा था दस साल का बहुत रो रहा था उसने तो भी नहीं मानी फिर कालर से पकड़ के आटो में बिठा के गई बोलती है मैं मैं तेरा पूरा खोली खाली करवा के मैं अपनी बेटी को भेजूँगी इधर रहने के लिए पूरा सामान बाहर उठा के फेंकूंगी मैं पैंतीस साल से गुंडी हूँ मेरे हाथ में बहुत जन को सीधा किया है जीज़। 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 फिर पुलिस में गई मैं फिर पुलिस वाले ने उसको बुलाया फिर मेरे को उधर भी धमकी देने लगी बोलती है मैं उसका बेटा बोलता है मैं देखते रहूंगा तुमको और वो बोलती है मैं उल्टा केस करूँगी तेरे ऊपर ऐसा फंसाऊँगी देखना फिर कितना पैसा मांगी पैसा तो ये तो बोलता है एक डेढ़ लाख है ब्याज चुका हूँ उसको कितना कितना पंद्रह लाख बोलता है मैं ब्याज देखे चुका हूँ उसको फिर शाम को मैं तीन पांच बजे पुलिस स्टेशन से आई हूँ मेरे को चार बीमारी है मैं उधर बैठ भी अभी भी मैं बात नहीं कर पाती हूँ फिर ये आया तो ये गौशाला जाता है पाँचवा नंबर शांति प्रकाश का गौशाला है ना दोस्त के साथ जा रहा था उधर से उधर आ वापस आया तो भारत ये इंद्रों के बाजू में जो गुरुद्वारा नहीं है सेंटर हॉस्पिटल काटन ने उधर उससे बेटे ने ने पकड़ के इतना मारा इतना मारा इतना मारा तो जिसके साथ ये बैठा हुआ था ना उसने मेरे को फोन किया मैं जैको बहुत मारा है उसने मैं वही टाइम पुलिस चुनती गई पुलिस चौंकी गई तो उसने बोला मैंने उसने पुलिस वाले ने फ़ोन किया उसने एक घंटा लगा दिया मेरी तो वो टाइम जान ही निकल गई पूरा मैं क्या हुआ जब तक देखू भाई उस विजू को फोन किया एक बार किया दो बार किया आया तो वो नहीं मानता था बोलते मैंने उसको हाथी भी नहीं लगा मैं मारा ही नहीं है फिर जिसके वो गाड़ी पे था ना उसको मैंने उधर बोला वो गवाही दे के गया हाँ बेमाला मारा उधर से कैमेरा खुला के फोटो भी निकाल गया है आता या प्रकरणी उल्हासनगर पोलीस स्टेशन काय कारवाई करते याकडे सगळ्यांचेच लक्ष लागले आहे आकाश स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा